राधे कृष्णा। आज हम आपको एक महत्वपूर्ण बीमारी के बारे में जानकारी बताना चाह रहे हैं। उस बीमारी में जैसे सर्दी जुखाम, एंटी एलर्जी, श्वास, दमा, इसके साथ साथ इस्नोफीलिया और जिन भाई बहनों के फेफड़े कमज़ोर हो जाते हैं उनके लिए आज आपको एक बहुत ही बढ़िया सा आयुर्वेदिक नुस्खा बताने जा रहे हैं, जिसका कुछ दिनों में 3-4 महीने सेवन करने के बाद आपके लंग्स इतने मजबूत हो जाएंगे कि बीमारियां आपको छू भी नहीं सकेगी। जैसे हम सुबह शाम चाय सेवन करते हैं, उस चाय में 2 चम्मच गेहूं के आटे की चोकर, जिसे छानस कहते हैं, वो हमें डाल देनी चाहिए। साथ में चीनी का सेवन बहुत कम इस्तेमाल करना चाहिए और खूब अच्छी तरीके से जब आपकी वो चाय उबल जाए, पक जाए, तो छान के उसके साथ साथ हमें 4-4 मुनक्कों का सेवन करना चाहिए, जिससे कुछ दिन इस्तेमाल करने के बाद आदमी के, माता बहनों के कुछ भी कमजोरियां दूर हो जाती हैं। किसी भी प्रकार की कमजोरी हो वो दूर हो जाती है। साथ साथ फाइबर होने की वजह से पेट भी साफ रहता है, लंग्स मजबूत होते हैं और फेफड़ों में नया खून बनता है। उस चाय के साथ हमें 4 मुनक्के सुबह, 4-5 मुनक्के शाम को ज़रूर सेवन करना चाहिए। और थोड़ा सा हमें अनुलोम विलोम भी करना चाहिए और हल्का सा योगा का भी सहारा लेना चाहिए, जिससे आपकी सर्दी जुखाम, श्वास, दमा, एंटी एलर्जी पूरी तरीके से ठीक हो जाते हैं। राधे कृष्णा। राधे कृष्णा।